पुलिस स्टेशन को बिलासपुर में नॉइज़ मीटर दिया गया था, जिसके अंतर्गत जो नॉइज़ पोल्यूशन का लेवल है उसको उससे नापा जाता है कितने डेसिबल तक अगर नॉइज़ हो रहा है। ये जो डीजे है, डीजे संचालक हैं और डीजे जो बजाए जा रहे हैं और धुमाल बजाए जा रहे हैं, या कोई भी ध्वनि यंत्र से ध्वनि प्रदूषण फैलाया जा रहा है, इसके मापने के लिए नॉइस मीटर लाया गया है। दिक्कत ये आ रही है भैया, धुमाल वाले खुलेआम बज रहे हैं, डीजे वाले को परमिशन मिल नहीं रही है, तकलीफ हो रही है। धुमाल में इतनी आवाज़ें रहती है, डीजे में 6 बॉक्स 8 बॉक्स रहती है, और आदमी गरीब आदमी को भी डीजे मिल नहीं रहा है, और हर आदमी बैंड 50,000 का बैंड कर नहीं सकता। इसीलिए आदमी क्या करता है, चलो ये करवा लूँ, डीजे करवा लूँ।